KTM या यामाहा? स्पोर्ट बाइक का किंग कौन? KTM ड्यूक 390, इंजन 373 सीसी, पावर 43 HP, वेट 149 किलोग्राम, प्राइस ₹3.10 लाख। स्टाइल नेकेड, यामाहा R1, इंजन 998 सीसी, पावर 200 HP, वेट 200 किलोग्राम, प्राइस ₹20 लाख। स्टाइल सुपर स्पोर्ट, ड्यूक बेस्ट वैल्यू, R1 अल्टीमेट परफॉर्मेंस। नेक्स्ट वीडियो क्या कंपेयर करूं? कमेंट करो, सब्सक्राइब करो।